दिल्ली की बारिश और मेंढक। एक टूटी हुई मिट्टी की बांडी के नीचे से झांकने लगा। बारिश तेज बरसने लगी, टीन की छतों पर ढोल बजाने लगी और गलियों में नदियां बहने लगी। बच्चे नंगे पांव दौड़ रहे थे और साइकिल रिक्शे पानी उछालते गुजर रहे थे। छोटे से तालाब में तैरते हुए कमल के पत्ते पर जा बैठा। वहाँ से उसने अपने सबसे ऊंची आवाज़ में गाना शुरू किया। इसकी तड़तड़ाहट बुलंद इमारतों और पुरानी मुगलिया दीवारों के दरमियान गूंजने लगी।